अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हम सेक्टर पे मौजूद हैं। इधर पर लड़ाई हुई आपस में दो ग्रुप की, तो दो आदमी कत्ल हो गए हैं। तो उन्होंने रोड ब्लॉक किया हुआ है। हम इधर आस्ता आस्ता जा रहे हैं, अल्लाह करे खुल जाए रोड, वरना एक इधर ही रात पड़ जाएगी हमें। ये हमारे उस्ताद मोहतरम कॉल करके अड्डे वालों से पूछ रहे हैं कोई मसला मतलब ओपन होगा रास्ता कि नहीं होगा। तो देखो कितनी गाड़ियाँ सब जा रही हैं, आस्ता आस्ता गाड़ियाँ जा रही हैं। अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह ताला अपने सब ड्राइवर भाइयों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, तो अल्लाह खैर करेगा। ओए होए, तो दोस्तों अल्लाह खैर करेगा, दवाओं में याद रखा करें। ड्राइवर हजरात बहुत डेंजरस गाड़ियों में होते हैं। अल्लाह खैर करेगा। उस्ताद जी दो लफ्ज़ कह दें। क्या क्या है, हमारे तो बंद होया पड़ा है यार, हर चीज़ उस्ताद का तो सिंध के जो हालात है यही समझ में नहीं आते। उस्ताद के तो हर चीज़ बंद हो गई है, रास्ता बंद हुआ है तब से। तो अल्लाह खैर करेगा। चलो चलते हैं, देखते हैं। ये देखो ड्राइवर कितना बेवकूफ़ आदमी है, या क्या कर रहा है। अभी गाड़ी लग जानी थी, हर तरफ डर का माहौल है। ये गाड़ी देखो, गाड़ी किधर जा रही है। हेलो उस्ताद, मरना है क्या। ये गाड़ी वाले भी ना यार, बस फिर कहते हैं भाई बड़ी गाड़ी का कसूर है। अब ये देखो गाड़ी बैक कर रहा है, बैक कर रहा है, बैक कर रहा है, बैक कर रहा है। वो गाड़ी आगे आ गई है, ये सब गाड़ी रुकी हुई है। अल्लाह खैर करेगा, सब गाड़ी रुकी हुई थी। देखो अब रोड खुल गया जी, रोड ओपन हो गया जी, जा रहे हैं। अल्लाह अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, जा रहे हैं। उस्ताद साहब जी तो कैमरा करी था तो बोलते ही नहीं थे, ताकि पीछे बोल ही जाते। चलो कोई नहीं, चलो चलो। उस्ताद साहब तो सब बोल दे का है। दोस्तों जल्दी जल्दी मैनू 1000 फॉलोवर दे दो, सबसक्राइबर दे दो, तो 4000 घंटा वाई टाइम दे दो। फिर असी आईफोन लेना है यार, वीडियो बनाया करांगे उनसे। जल्दी जल्दी लाइक शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दिया करो। ऐस शक्ल उस्ताद नूं देख लो कितना मासूम, मैनू भी आईफोन लै के देना है।